हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग घूमने जा रहे हैं। सब लोग हैं साथ में। हेलो बोलो। अरे यार रात में बहुत अच्छा। रात में क्या हेलो अरे वो सही नहीं आएगा। बस ठीक है, इतना हो गया बस। उनका मेकअप पूरा नहीं हुआ था। फोन कहाँ गया? वाह ट्रेन देखो सर गोई कालिदास मार्ग पहुंचे हैं हम लोग। ये देखिए, थोड़ी देर में पहुंच जाएंगे। चलो पैसे दे रहे। वाह, यहाँ भाई साहब टिकट ले रहे हैं। यहाँ टिकट मिल रहा है। उसका भी ले लो। आइए हो रही है अभी यहाँ क्या बात है। ये ठीक है, हो गया। काफी लंबी लाइन है हम लोग। ये देखो देखो। और ये तो डर रहे हैं। चलो इधर देखो। इधर से चलते हैं मस्का पे। अच्छा चलो, आओ बालाजी आओ, इधर हो जाओ। दो हैं दो ओहो इतना डर है। देखो शीशा लगा है। नहीं तीन है इसमें। ये देखो। क्या है वीडियो ये बाहर हो जाएंगे, हम लोग अंदर हो जाएंगे। ऊपर करो, ऊपर करो। जरूरी हो, बहुत बड़ा है। तुम जो फुल देखो, वही देखो जो कह रहे हैं। तुम लोग भी रहो साथ में। दूर हो जाओ, दूर हो जाओ। के पाए दिखा, वो देखो मंकी, वो देखो ब्लैक वाला, वो दिखा। और क्या उसको बना
देखो यार गड्ढे उठाया करना तेर उनके लोग के खा लेते बताओ कि नहीं उधर चलना उधर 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 बाबू कहाँ जा मुझे थोड़ा सा मिला है आइसक्रीम ठीक है हमने मास्क नहीं लगाया है यहाँ किसी ने मास्क नहीं लगाया है चिंकू कितनी आगे जा रही है बीच में वो देखो जलपान